क्या आपको पता है कि आलूओं को भाफ़ लेने से और उनमें बेसिक से मसाले ऐड करने से एक बढ़िया सा नाश्ता तैयार हो जाएगा। तो चलो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हमने आलू को बॉईल कर लिया था। उसमें जो घर के मसाले होते बेसिक से हल्दी, धाने, मिर्ची, नमक, धनिया पाउडर और कोतमीर, ये सब डाल के हमने तैयार कर लिया है आलू का मिक्सचर। नमक डालना मत भूल जाना, नहीं तो आलू का पराठा आपके गले के नीचे भी नहीं उतरेगा। तो धनिया को फेंक के हमने मार दिया आलू के ऊपर और उसको अब मसल लिया है हमने। तो सुबह में जो नाश्ते में किट किट करे उसको फेंक के मारो ये आलू का पराठा, और मुझे कमेंट में बताओ कि कैसा बना था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।